हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल टेक माइंड पे। तो दोस्तों आज मैं आपको बताने वाला हूँ तो आप किस तरह से साउंड इफेक्ट अपनी जो वीडियो में वो डाल सकते हैं। दोस्तों पूरा का पूरा स्टेप आपको करके दिखाऊंगा। आपको जरूरत हो तो सिर्फ वीडियो पूरा देखने की। इसमें आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपनी वीडियो में साउंड इफेक्ट डाल सकते हैं और उससे साउंड इफेक्ट जब आप डाल दोगे दोस्तों तो उससे बहुत ही अच्छा आपकी वीडियो पर जो है एक बैकग्राउंड म्यूजिक बजेगा जो बहुत ही अच्छा होता है। तो दोस्तों कहना चाहूँगा सबसे पहले दोस्तों अगर अभी तक आपने मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड बना हुआ है उसको दबा दीजिए दोस्तों। और वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा दोस्तों। तो वीडियो को शेयर भी कीजिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये नॉलेज जा सके। दोस्तों किस तरह से करते हैं आपको दिखाऊंगा। तो चलिए चलते हैं मोबाइल। हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल टेक माइंड में। दोस्तों आज मैं आपको बहुत ही अच्छी एप्लीकेशन के बारे में बताने वाला हूं जिससे एप्लीकेशन से आप जो है अलग अलग साउंड सुन सकते हैं। दोस्तों बहुत कॉमेडी और मतलब जो कॉमेडी वीडियो के लिए साउंड यूज़ होते हैं वो भी उसमें मौजूद हैं और जो टेक के लिए होते हैं दोस्तों वो भी। और आप जो है सभी तरह के जो है इसमें जो अमित बढ़ाना वगैरह यूज़ करते हैं राउंड टू हेल वाले, तो सारे के सारे चैनल जो है इसमें आवाज़ आपको देखने को मिल जाएगी। तो चलिए मैं जल्दी से आपको दिखाता हूँ। दोस्तों सबसे पहले कहना चाहूँगा अभी तक आपने मेरे को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दिए दोस्तों। उसके बाद वीडियो को लाइक कर दिए दोस्तों और वीडियो को शेयर करना मत भूलिएगा ताकि आपकी वजह से दूसरों की भी हेल्प जो है हो जाए। चलिए दोस्तों आपको सबसे पहले प्ले स्टोर में जाना है, वहाँ पर आपको डाउनलोड करना है साउंड इफेक्ट। दोस्तों जब ये आप डाउनलोड कर लोगे तो इसको ओपन करने के बाद दोस्तों जो भी आपसे अलाउ मांगेगा तो आपको अलाउ दे देना है और नहीं मांगेगा तो बिल्कुल भी जो है नहीं देना है, क्योंकि आप दे नहीं पाओगे जो आपसे मांगेगा नहीं। चलिए अब इसका काम क्या है ये मैं आपको दिखा दूँ। थोड़ा सा लोड लेगा और उसके बाद जो है ये ओपन हो जाएगा और इसमें कितने अच्छे अच्छे साउंड है सारे के सारे आपको जो है मैं सुना दूंगा। दोस्तों अगर सुनाई भी आपको नहीं गई तो आप इसमें चेक कर लीजिए। मैं आपको दिखा दूँगा कितने सारे इसमें जो है म्यूज़िक हैं और कितने बढ़िया हुए वीडियो के लिए आपके काम करेंगे जो अगर आप यूट्यूब की वीडियो बनाते हैं। चलिए मेरा नेट थोड़ा स्लो है, थोड़ा सा जो है वेट कर लेते हैं। तो चलिए दोस्तों ओपन हो चुका है। अब मैं जल्दी से आपको जो है इसका साउंड सुना देता हूँ। तो दोस्तों आपको पता होना चाहिए कि इसमें जो है 74 या 76 साउंड है जो है आपको मैं एक एक बजाकर दिखा देता हूँ। तो चलिए आप अपना आप सुन लीजिए। अगर आपको सुनाई जाती है तो भी, नहीं जाती तो इसमें चेक कर लीजिएगा जा करके। ये हा का यानी कि हंसने वाला है, ये कॉमेडी वाले यूज़ करते हैं और ये भी कॉमेडी वाले यूज़ करते हैं। और ये भी कॉमेडी वाले यूज़ करते हैं और ये भी कॉमेडी वाले यूज़ करते हैं। कॉमेडी वाले यूज़ करते हैं। ये चटपट वाला है। आप जो है अपनी वीडियो में इसको डाल सकते हैं और बहुत ही अच्छा है। आपको जो है इससे जो आपका इफेक्ट आएगा वीडियो में बहुत ही अच्छा रहेगा दोस्तों और आपकी जो वीडियो है बहुत ही अच्छी हो जाएगी। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग। लाइक करिए टेक माइंड चैनल।